पूरा देश अरावली अरावली कर रहा है और पीठ पीछे एमपी के सिंगरौली को एक अलग ही इन्वायरमेंटल कंसर्न को फेस करना पड़ रहा है। रिसेंट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग सिंगरौली में इंडस्ट्रियल और एनर्जी प्रोजेक्ट्स के चलते फॉरेस्ट लैंड डाइवर्जन और डिफॉरेस्टेशन बहुत ही तेजी से बढ़ रहा है। ये एरिया पहले से ही माइन, कोल और थर्मल पावर के लिए जाना जाता है। एक्सपर्ट्स का कहना है इसका सीधा सीधा इम्पैक्ट लोकल एनवायरनमेंट और ग्राउंड वाटर लेवल पर दिखाई दे रहा है, लेकिन ये कोई बिग नेशनल इशू नहीं है, इसलिए इसको ज़्यादा कोई अटेंशन नहीं मिल रही है। लेकिन आप ही सोचो, एमपी जहाँ पर इंडिया का 70% फॉरेस्ट रिजर्व्ड है, वहाँ पर भी डिफॉरेस्टेशन को देखना पड़ रहा है।